हेलो स्टूडेंट, आप लोगों का आर्कन इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर में स्वागत है। हम लोग पिछले वीडियो में पढ़े थे टाइप ऑफ कीबोर्ड, कीबोर्ड के प्रकार, कीबोर्ड कितने प्रकार का होता है। तो बेसिकली आप लोग जान लिए थे कीबोर्ड दो प्रकार का होता है। कौन सा होता है कि स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है, कस्टम कीबोर्ड होता है। स्टैंडर्ड कीबोर्ड की आप लोग डिफिनेशन भी जान लिए थे। तो आइए अब हम लोग जानते हैं कस्टम कीबोर्ड का डिफिनेशन। इस कीबोर्ड की बनावट तथा इसमें दिए गए की यानी बटन स्टैंडर्ड कीबोर्ड की अपेक्षा अलग होता है। इस प्रकार की कीबोर्ड मार्केट में आसानी से उपलब्ध नहीं होते हैं। इसको ऑर्डर देकर तैयार कराया जाता है, जिसे कि कस्टम कीबोर्ड हम कहते हैं। इस कीबोर्ड का उपयोग हम गेम खेलने में, बैंक, रेलवे इत्यादि में करते हैं। बेसिकली आप लोग कह सकते हैं कि जो कीबोर्ड बैंक अथवा रेलवे में यूज किया जाता है उसे हम